हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम एक प्रोडक्ट के बारे में जानने वाले हैं। उसका नेम है टस्कडी एक्स सिरप। तो बेसिकली इसका यूज़ खांसी, कफ, सर्दी और फ्लू में यूज़ किया जाता है और श्वसन पथ के संक्रमण से जुड़ी खांसी को कम करता है। इसके साथ ब्रोंकाइटिस और अस्थमा में भी ये यूज़ कर सकते हैं। इसका डोज ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना। इसका डोज अडल्ट के लिए 10 ml आप सुबह शाम खाना खाने के बाद ले सकते हो और बच्चों के लिए 5 से 10 ml आप ले सकते हो। और जिनको किडनी या फिर लीवर की प्रॉब्लम है वो अपने डॉक्टर के सलाह अनुसार लीजिए। और जिनको प्रेगनेंसी या फिर पेट में अल्सर है वो भी अपने डॉक्टर की सलाह अनुसार ही लीजिए।